के ट्विटर से ना मेरे कान फट जाएंगे, मजाक नहीं कर रहा। ओ हेलो दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम है जॉनी, आप देख रहे हैं जॉनी टेक थेरेपी। स्वागत है आपका अपनी एक और नई वीडियो में। गाइस, आज हम कंपेयर करने वाले हैं जैप थंब 250 वर्सेस गोवो गोस अराउंड 200 और बोट का लेटेस्ट प्रोडक्ट बोट अवंते बार ग्रूव। ये दोनों गोवो एंड बोट दोनों 16 वॉट्स के हैं। और यार ये बॉक्स पे कहीं लिखा है 24 वॉट, कहीं लिखा है 40 वॉट, लेकिन जिस तरह की लाउडनेस है ना, ये 24 नहीं है, 40 वॉट्स के मतलब उसमें मान लो इसको, ठीक है, जब थंब को। और प्लस इसमें माइक भी आता है, एक बार आवाज़ सुनाता हूँ आपको। हेलो हेलो माइक चेक। अरे वो तो भाई जेब्रोनिक्स में एक प्लस पॉइंट और है, इसका माइक वायरलेस माइक। अभी सुनाता हूँ आपको। ये बीच में करोगे पेयरिंग स्टार्ट कर देगा, फिर सबसे ऊपर करना है इसको, कनेक्ट हो जाएगा। अभी आवाज़ सुनाता हूँ आपको। हेलो माइक चेक। हाँ भाई देखो क्या मस्त आवाज़ आ रही है। लेकिन अभी हमें माइक की ज़रूरत नहीं है, हमें ज़रूरत है गाने सुनने की। तो सबसे पहले हम अपने जो गाना प्ले करेंगे गोवो गोस अराउंड 200 में करेंगे, जो कि 16 वॉट का ब्लूटूथ स्पीकर है। मैक्स वॉल्यूम है, मैक्स। तो गाइस, जैसे इसमें मैंने गाना सुना है और 16 वॉट के हिसाब से काफ़ी अच्छी साउंड है। इसमें आपको ना हैवी वॉइस फील होगी, ठीक है, जो कोई ऐसी पैनी आवाज़ महसूस होगी कि क्या आपके कानों में चुभ रही है। और एक बात और अच्छी है इसकी, इसमें जैसे फुल आवाज़ करने पे इसकी आवाज़ फट नहीं रही है गोवो की। और अब एक काम करते हैं, अब कनेक्ट करते हैं अपने बोट अवंते बार ग्रूव को। हाँ जी, अपना बोट वाला कनेक्ट है। अब सेम गाना प्ले करेंगे। वॉल्यूम मैक्स है, मैक्स वॉल्यूम है। तो गाइस, इस पे भी गाना सुन लिया है और इसकी आवाज़ भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन इस वाले में एक दिक्कत महसूस होगी आपको। बताओ क्या, मैं बताता हूँ आपको। पता नहीं लग रहा होगा वीडियो में, लेकिन इसके जो लेफ़्ट साइड वाली जो स्पीकर है उसमें से ना क्रैकलिंग नॉइस आ रही है। अब ये नहीं पता मेरे को इसमें दिक्कत है या फिर स्पीकर मतलब इस ब्लूटूथ साउंड में ही दिक्कत है, अब ये नहीं पता मेरे को। और भाई दोनों, ये आता है 1500 का, ये आता है 1300 का, 200 रुपये का फ़र्क है दोनों में। और ये जेब्रोनिक्स वाला आता है 36 का आता है, 30 मतलब 3500 या 3600 रुपये का आता है, ठीक है। और
उसका प्राइस भी जस्टिफाई होता है, क्योंकि एक तो इसकी लाउडनेस ज़्यादा है, माइक है इसमें, माइक है, देख लो भाई कितना मस्त लग रहा है। फिर से यूज़ करके दिखाता हूँ भाई, 3500 या 3600 रुपये का आता है। ठीक है भाई, इस चीज़ के पैसे लग रहे हैं। अब वैसे इनका कोई कंपैरिजन नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कर रहा हूँ क्योंकि है मेरे पास प्रोडक्ट, तो भाई करेंगे। तो भाई दोस्तों, अब एक काम करते हैं फटाफट से, बताओ क्या, अब चलाते हैं अपने जैब वाले में, जैब थंप में। क्या बात है, बत्तियाँ देखो भाई तुम इसकी। भाई मैं पहले बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा लाउड है, बहुत ज़्यादा लाउड है ये। मेरे कान खा गया भाई ये। आवाज़ कम करो। इसकी वॉल्यूम मैंने 20 पे कर दी भाई, 20 पे कर दी, 20 पे वॉल्यूम है इसकी। भाई मेरे कान खा गया था, बहुत पैनी आवाज़ है। वैसे ठीक है, आउटडोर के लिए ठीक है, घर में तो भाई मैं एक सलाह दूंगा, बिल्कुल मत बजाना इसको, और बजाओगे तो वॉल्यूम कम रखना। ओ भाई कानों में दर्द होगी थी। भाई इसमें भी गाना सुन लिया, पर भाई जो जो बंदा ये खरीदने की सोच रहा है ना, जैप थम 250, भाई एक मेरी बात मान लेना कि इसको घर में भाई अगर फुल आवाज़ पे कर दिया, तुम्हारे कानों की बैंड बज जाएगी, साफ बोल रहा हूँ। क्योंकि अभी मैंने फुल वॉल्यूम पे मैंने सोचा भाई चला दूँ, इतनी पैनी आवाज़ भाई, इतनी पैनी आवाज़ है, क्योंकि इसमें ये ट्विटर्स लगे हुए हैं ताकि आवाज़ ना फटे, ट्विटर लगे हुए भाई। पर यार भाई आवाज़ तो फटेगी नहीं, लेकिन इसके ट्विटरों से ना मेरे कान फट जाएंगे, मजाक नहीं कर रहा। तो बुरा प्रोडक्ट नहीं है, लेकिन भाई आउटडोर यूज़ करेगा तो बेटर है। और घर पे यार ठीक है, जिनका बड़ा रूम है, बड़ा हॉल है, और आपस में ऐसे घर वाले बैठ के, हाँ भाई ऐसे जिनके मम्मी पापा को ज़्यादा शौक होता है गाना गाने का, लेकिन भाई मेरे को तो बिल्कुल भी नहीं है शौक गाने का, कैरियोके यूज़ करना है, तो भाई उनके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है ये। 3500-3600 रुपये में बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। लेकिन अब ये तो मैंने इसकी भाई काफ़ी तारीफ कर दी जैब वाले की, लेकिन इन दोनों साउंड बार में से मैं पता क्या सजेस्ट करूँगा, गोवो वाला, क्योंकि उसमें यार वो प्राइस भी ज़्यादा ले रहा है ना, तो उसमें एलईडी लाइट आ रही, क्योंकि जितना वो बता रहे हैं ना प्रीमियम डिज़ाइन, इतना कोई प्रीमियम डिज़ाइन है नहीं उसका। एक बार लाइट जलाता हूँ। अब इसको ना ध्यान से देखो, इतना कोई प्रीमियम डिज़ाइन है नहीं जितना ये बोला है भाई अपने इन्होंने अमेजोन पे डब्बे पे कि ये सुप्रीमली क्राफ्टेड हो, ये फलाना ढिमकाना। और भाई जैसे अब अपनी वीडियो डन होगी और मैंने जैब की तारीफ़ कर दी एक मामले में कि कैरियोके वगैरह यूज़ करना है, तो उसमें तो यूज़ कर सकते हो। लेकिन अब मैं बताता हूँ, इन दोनों में से अगर हमें लेना है तो क्या लें भाई, मैं बोलूँगा गोवो गोस अराउंड 200, और इसका एक नया प्रोडक्ट और है 300। और भाई बोट वाले की बात करूँ अगर मैं, तो यहाँ से क्रैकलिंग नॉइस आ रही है, इसमें कोई क्रैकलिंग नॉइस नहीं है, डिस्टॉर्शन भी नहीं है, और काफ़ी दिनों से यार 1 महीने से ऊपर हो गया मेरे को इसको यूज़ करते हुए, और कोई प्रॉब्लम भी नहीं आई। बैटरी बैकअप भी अच्छा खासा है इसका बैटरी बैकअप मैंने अभी तक चेक नहीं करा। और जेब्रोनिक्स वाले का बैटरी बैकअप भी अच्छा है और साउंड भी अच्छी है बाकी सबसे, क्योंकि भाई एक तो वो महंगा है, बड़ा भी है। एलईडी लाइट्स है, वो भी भाई पूरी सामने फ्रंट में एलईडी लाइट है। और गोवो का एक बात अच्छी है, ये वाली ना भाई बहुत अच्छा लगता है, ये वाला डिज़ाइन इसका, जो यहाँ पे जब एलईडीज चलती है ना, बहुत प्यारी लगती है यहाँ से। और भाई यार जिसको जो बोलना है बोलो, आई लव गोवो। मुझे बोट भी पसंद है, जेब्रोनिक्स भी पसंद है। तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।